सो हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल एंड यू वाचिंग द 5 लाख किड। सो आई होप आप लोग ब्लॉग्स एंजॉय करेंगे। सो आज अपने पास है डोमिनर 400। ये 2017 मॉडल है, एंडिंग के टाइम में। तो आज इसका टॉप गियर चेंज, मतलब टॉप एंड चेक करने वाले हैं। तो बाइक सबसे लोडेड है, ठीक है। आपका मर्सिडीज़ का AGG वाला फॉग लैम्प लगा हुआ है, ज़ाना का ऑलमोस्ट सब क्रैश गार्ड लगे हुए हैं। यहाँ पर आपका एग्जॉस्ट का स्लाइडर लगा हुआ है, साथ में स्टिकर्स भी है, डोंट टच माय बाइक। ये ले भाई, टच कर दिया। तो पूरा मॉडिफाइड है। और आज को दोपहर को बारिश होने का चांसेस बहुत है, इसलिए आज मैं रिस्क नहीं ले रहा। इसलिए मैं सुबह सुबह आया हूँ वीडियो बनाने। तो 1 लाइक तो बनता है भाई। सुबह सुबह सोने गया था मैं कितना 12-1 बजे, तो 1 लाइक तो बनता है इस बात पे भाई, कि सुबह सुबह नींद हराम करके वीडियो बनाने निकला हूँ मैं। तो चलिए, तो आज अपने प्रीतम भाई की बाइक की टॉप एंड चेक करने वाले पर गियर। सो फर्स्ट गियर देख के शुरू करते हैं। सेकेंड गियर, 73 थर्ड गियर, 95 फोर्थ गियर दे दिया है, 120 फिफ्थ गियर, 143। यहाँ पर थोड़ा सा जैम होते हुए सुबह सुबह। रुको 1 सेकेंड, मैंने हेलमेट का स्ट्रैप ही नहीं लगाया यार। रुको 1 सेकेंड। रुको, पर गियर मैं आपको बताते रहूँगा। रुको, फर्स्ट गियर दिया मैंने, सेकंड गियर, थर्ड गियर, फोर्थ गियर, फिफ्थ गियर, 6th गियर मारूंगा। 5th गियर एक लंबा सा स्ट्रेच मार लूँ। 5th गियर हो चुका है, चेक करना। एक बार कर देता हूँ। डोमिनर भाई स्टेबिलिटी है, जितना भी भगा लो कॉर्नर्स पे। कल ये इंटरसेप्टर चेक कर रहा था भाई, गांड फट गई थी मेरी। तो अभी 5th गियर दिया हुआ है। ये दिया मैंने 6th गियर। लिमिटर खा गई भाई। 163। तो और भगाने का कोई मतलब है नहीं भाई। 163 में लिमिटर खा चुकी है, तो तभी वेल मेंटेन्ड है। सिर्फ अभी चेन थोड़ा लूज है उसका। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा था कि भाई दे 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 दे, इसलिए प्रीतम ने दे दिया मेरे को, वरना वेल मेंटेन्ड गाड़ी रखता है वो। तो चलिए, डोमिनर 400 BS4 जो मॉडल है 2027, सॉरी 2027 बोल रहा हूँ, मतलब 2017 मॉडल का टॉप एंड है। 163
देखो मैंने एक बार 167 उठाया था, वो है आपका कोलाघाट में, तब कैमरा नहीं था मेरे पास, रात को था। तो विंड प्रेशर का भी एक प्रॉब्लम होता है ना, विंड प्रेशर मेरे में यहाँ पर थोड़ा मिल रहा है मेरे को, और साथ में थोड़ा ट्रैफिक भी मिल रहा है, तो ठीक है। तो अभी के लिए फाइनलाइज़ करो कि 163 इसका टॉप एंड है, बेसिकली 167 मारा हुआ है मेरा। तो चलिए आज का व्लॉग यहीं एंड करता हूँ, फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। और अगर कोई वीडियो देख रहा है डोमिनर 400 BS4 मॉडल ओन करने वाले, तो अगर आपका टॉप एंड मेरे से ज़्यादा है तो ज़रूर से मेरे को बताना, और वीडियो कैसी लगी ये ज़रूर बताना। और ये सुबह मतलब 6:04 बज रहा है अभी, ठीक है, तो एक लाइक ठोक के जाना भाई। सुबह सुबह नहीं सो के मैं इधर व्लॉग करने आया हूँ, तो एक लाइक तो बनता है इसी बात पे। तो चलिए बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।